1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। ओफो भैया 11। अब जैकेटें भी गिनवा दो, जैकेटें भी गिनवाओ। एक इधर को बढ़ाओ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 पानी वानी पी लो, थक गए हो तो बहुत लेगा। 16 17 18 19 20 21। अरे एक उतारी आया क्या? अरे कम कैसे हो गई भोसड़ी की आज एक? अरे एक उतारी आया। सब पहन लिए तो भूल गए वाजिद भाई गिनती। भूल गया यार भाई। ये भाई साहब देख लो, सर्दी की वो माँ चौधरी आए हैं कि 2111 तो टोपे हैं और 21 ये जैकेट पहना हुआ है। और अलाव देख लो कितना बड़ा भोसड़ी का ये अलाव, इस अलाव पे बैठा हुआ भी है ये। अब ये बताओ, और जूते भी है, सब कुछ है। अभी ये पतलून के नीचे भी जो है 10-11 पतलून पहना हुआ है। सर्दी की वो माँ चौधरी है इसने, इसका कोई जवाब नहीं है। अब इतना बड़ा अलाव भी जल्दी आ जाएगा इसके सामने। धूप निकल गई। तमाम लकड़ी रखी है, ये यहाँ ही माँ चौधरी है, तमाम रह रही है ये। अभी और भी बता रही है, अभी 3 और रखे हैं। वो पहनेगा जाकर अभी, और अभी पहनेगा वो उसने उन्हें भी ना रहे सिर पर ना रहे ना तो पहन लेता उन्हें भी। अरे डाल दो इसे तुरंत।